गुड मॉर्निंग बच्चों। आज इंग्लिश में हम करेंगे लुक एंड सर्कल। डेट डालेंगे हम 28/6/21 और हेडिंग लिखेंगे लुक एंड सर्कल। हमने ए और ई की साउंड करी है, आज हम लुक एंड सर्कल भी ए और ई की साउंड की करेंगे। यहाँ पर पिक्चर्स देखनी है और हमें जो पिक्चर्स बनी हुई है उसके नेम पर सर्कल डालना है। पहले पिक्चर बनी है हमारी बॉल। बॉल की स्पेलिंग क्या है? BALL बॉल। यहाँ पे हमने बॉल पे सर्कल डालेंगे। फिर है नेट। नेट की स्पेलिंग देखेंगे इन तीनों में से SET सेट NET नेट। फिर है बैट। CAT कैट HAT हैट BAT बैट। रेड। LED लेड RED रेड। लेग LEG लेग। लेग की स्पेलिंग क्या है? LEG लेग। उसके बाद है कार। JAR जार FAR फार CAR कार। आगे है डेन। डेन की स्पेलिंग क्या है? DEN डेन। कैप TAP टैप CAP कैप। एग KEG कैग LEG लेग EGG एग। ठीक है, ऐसे पिक्चर्स देखो और उसकी स्पेलिंग को ढूंढो और उसमें सर्कल डालो। ओके।